वो शख्स जो हर लम्हे कहता हो कि मेरे नबी सा कोई है ही नहीं, वो शख्स जिसकी ज़ाती ज़िंदगी मालो दौलत से दूर हो, हुक्मरानों की खुशनुदी से दूर हो, और जो एक 5 मरले के घर में रहता हो और पेंशन पर जो गुज़ारा करता हो, एक मोटरसाइकिल हो जिसके पास, जिसकी कुल जमा पूँजी, जिसको कोई लालच ना हो। कम से कम मैंने 4-5 3-4 मरतबा गुफ्तगू हुई, 2 मरतबा मुलाकात हुई, वो भी पॉडकास्ट के हवाले से। तो मैं तो सोच भी नहीं सकता, और मैं तो, अगर मुझे ये रबीउल अव्वल का महीना है, बाबरकत महीना है, इसमें मैं बहैसियत मुसलमान सोच भी नहीं सकता कि इंजीनियर साहब कोई इस तरह का सोच भी सकते हैं।